नमस्ते बनारस। आज हम चलते हैं बाबा बटुक भैरव। बाबा की पूजा बाल स्वरूप में की जाती है और बाबा की उम्र 5 वर्ष बताई जाती है। बाबा विश्वनाथ की नगरी का जिम्मा बाबा काल भैरव जी, जो कि विशेश्वर खंड की रक्षा करते हैं, वहीं केदार खंड का बाल स्वरूपी बाबा बटुक भैरव करते हैं। बाबा बटुक भैरव को सात्विक प्रसाद का भोग तो लगाया जाता है, साथ में तामसिक में मदिरा और मांस का भी भोग लगाया जाता है। बताया जाता है कि बाबा बटुक माँ काली और भगवान शिव के पुत्र हैं और उन्हें बाल विशेश्वर भी कहा जाता है। यह मंदिर बनारस के कामाख्या क्षेत्र में स्थित है।